अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आया हुआ था अपने ज़रा दोस्त की तरफ, तो यहाँ पे लाइट नहीं थी काफ़ी देर की, तो एक एक्सपेरिमेंट किया है तो वो थोड़ा अच्छा गुजरा है। जिस तरह आप ये देख रहे हैं, अभी ये आया हुआ था नीचे 1 बजे। हाँ जी, यही एक्सपेरिमेंट है। एक्सपेरिमेंट क्या किया था, लाइट नहीं थी तो फ्रिज या फ्रीज़र के जो छत पे साइडों में बर्फ़ जो लग जाती है, जम जाती है आम दिनों में, तो उसी तरह यहाँ पे काफ़ी दिनों से इनकी ना बर्फ़ जमी थी। तो जैसे लाइट नहीं थी सुबह की, तो बर्फ़ नीचे गिर गई। तो अभी लाइट आई तो इसने फ्रीज़र खोला है, तो ये बर्फ़ उसने मुझे बताया। मैंने कहा वो एक्सपेरिमेंट करते हैं। तो थोड़ा सा इस केज में हमने डाला है, थोड़ा सा बाकी केजेस में डाला है ये जो सी बर्फ़ आएगी। ये अब पिघलना शुरू हो गई। हाँ जी, तो ये बर्फ़ अभी इसके अंदर भी डाल दी। गर्मी बहुत ज़्यादा है तो ये बर्फ़ ख़त्म हो गई है, इसके अंदर भी बर्फ़ पानी में तो दूसरी डाली थी, लेकिन ये जो सी छत वाली ये ज़मीन पे इनको रखी थी। तो अभी ये सारे आगे इसके पास आराम से बैठे थे क्योंकि ठंडी हवा थी, गर्मी थी। ये सारे नीचे मुझे देख के ये अभी ऊपर चले गए। मैंने दरवाज़ा खोला हुआ है, ये बैठे हैं सब। हाँ जी, ये बेस्ट ब्रीडर पेयर है इनका, क्योंकि इसने जब भी जितने भी बच्चे अंडे दिए हैं तो उसने पाल के दिखाए हैं इसको। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी बस आप लोगों से कि आप इस तरह भी कर सकते हैं जिस तरह ये भी बर्फ़ ज़मीन पर पड़ी है, ये जो छत वगैरह पे फ्रीज़र में जम जाती है और बाकी सारा सिस्टम है। और ये इन्होंने पंखा लगाया है, ये वाला तो आज ही ऐसी ये 12 वोल्ट पे चल रहा है पंखा। तो ये इन्होंने 12 वोल्ट वाला पंखा ला के लगाया है। यहाँ करीबी हार्ड लोड है, वहाँ से ले के आए थे 200 का। तो ठीक है फ्रेंड्स, बाकी ऐसी और वीडियोज़ होंगी तो वो भाई जो उनसे बना रहे हैं आजकल वीडियो, वही आपको बना के दिखाया करेंगे, क्योंकि मैं तो नहीं, अब मैंने उनको दे दिया चैनल। तो मैंने ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन मुझे अच्छी लगी थी तो मैंने कहा आपसे शेयर करूँ। ओके, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा और रमज़ान मुबारक।